सो बैक विद अनदर रिव्यू। डॉट एंड की का ये मॉइस्चराइज़र कुछ ज़्यादा वायरल हो रहा था तो मैंने सोचा ट्राई कर लें। सो इट इज़ अ मॉइस्चराइज़र विद सेरामाइड्स, हाइलुरोनिक एसिड, प्रोबायोटिक्स एंड राइस वाटर। सो ड्राई कॉम्बिनेशन और सेंसिटिव स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। वैसे एक्ने प्रोन वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इट इज़ नॉन कमेडोजेनिक एंड इट डजंट क्लॉग योर पोज एंड ये बैरियर रिपेयर में भी काफ़ी अच्छा हेल्प करता है, बिकॉज एक्ने की वजह से बहुत ज़्यादा स्किन इन्फ्लेमेशन हो गया था और बैरियर भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था मेरा। एंड हेल्प्ड इन लिटरली 2 months। मेरा सारा बैरियर रिपेयर हो गया और कुछ भी अब मुझे इरिटेट नहीं करता है। सो इट हैज़ सेरामाइड्स, हाइलुरोनिक एसिड, प्रोबायोटिक्स एंड राइस वाटर। इसका pH 5.5 है। द बेस्ट थिंग, ज़्यादातर प्रोडक्ट्स pH का ध्यान नहीं रखते और डॉट एंड की ने स्किन pH के ऊपर गौर किया है। इट्स अ वेरी गुड थिंग अबाउट डॉट एंड की। तो 100 ग्राम की पैकेजिंग इसको आपकी 395 की मिल जाएगी। इसकी एक 175 ग्राम का भी पैक आता है, आप वो भी ट्राई कर सकते हैं। और सेल से आपको ये काफ़ी सस्ता मिल जाएगा, नायका मिंत्रा की सेल से कूपन्स वगैरह लगा के। इट्स वेरी गुड डील एंड यू शुड ट्राई इट। सब्सक्राइब।